अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम राना शरोज़ है और मैं ई कॉमर्स का हिस्सा हूँ। और मैं आज आपको बताऊंगा कि डैट लोड बोर्ड आप कैसे परचेज़ कर सकते हैं। और क्योंकि इस वक्त मार्केट के अंदर जैसे कि आप जानते हैं कि काफ़ी ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम आ रही है कि डैट की सब्सक्रिप्शन आप बाय नहीं कर पा रहे हैं। तो इसके अंदर हम थोड़ी सी डिटेल्स में जाने से पहले मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर दूँ कि एक्चुअल में डैट है क्या। डैट एक्चुअली एक आपके पास एक पोर्टल होता है जिसके ऊपर आपको यूएस के अंदर कैरियर्स के लिए कुछ इंफॉर्मेटिव लोड्स मिलते हैं, जहां से आप उनको लाइक वर्क प्रोवाइड करते हैं और अपने लिए एक डिस्पैचिंग प्लेटफॉर्म यानी फ्रीलांसिंग आप उससे कर पाते हैं। लेकिन डैट की एक न्यू इसके अंदर आ चुकी है, कह सकते हैं एक लीगल नोटिस आ चुका है कि जिसकी मदद से काफ़ी लोग यहाँ पे शेयरिंग लोड बोर्ड्स भी मार्केट में यूज़ कर रहे थे, तो डैट को इसमें काफ़ी लॉस हो रहा था। सो इस केस के रिलेटेड उन्होंने क्या किया है कि जी आपकी एमसी होना बहुत लाजमी हो चुका है। अगर कोई इसके बारे में नहीं जानता तो मैं आपको बता दूं कि एमसी आपकी मोटर कैरियर नंबर होता है जो कि आप ट्रकिंग के अंदर यूज़ करते हैं। इसके अंदर आपको डैट जो होता है ये आपको बाय करने के लिए एक एमसी चाहिए होती है, एक ट्रक ड्राइवर की एमसी। उसकी बिहाफ पे आपको एक एमसी की बिहाफ पे आपको एक ट्रकर यानी कि आपको एक लोड बोर्ड लेके देता है और उसके बिहाफ पे फिर आप उससे आगे फर्दर काम कर पाते हैं। तो इसके अंदर इसकी सब्सक्रिप्शंस की जो 3 स्टेप्स हैं बहुत सिंपल हैं। सबसे पहले आपको इसके अंदर डैट की वेबसाइट पे जाना पड़ता है, उधर से आप सब्सक्रिप्शंस के लिए अप्लाई करते हैं। वहाँ पे आपको 2 चीज़ों की ऑप्शंस मिलती है। पहली ऑप्शन है कि आपको लाइक वहाँ पे कैरियर बन के आपको वहाँ से बाय करना है या ब्रोकर की एमसी पे आपने बाय करना है। सो अगर आपने कैरियर की एमसी पे उसको बाय करना है तो आपने सिंपली उसको सेटल करना है। सेटल करने के बाद आपने अपनी एमसी पुट करनी है। उसके बाद वो आपको नेक्स्ट स्टेप पे ले जाएगा पेमेंट्स पे। उसके बाद पेमेंट्स आपने उसको पे करने के बाद सब्सक्रिप्शन आपकी मेल पे आ जाती है। वहाँ से आपने उसको अपने किसी भी वर्चुअल यूएस नंबर के ऊपर वेरीफाई कर लेना है और कोई भी अपनी बिजनेस मेल पे आपने इस डैट को अप्लाई करना है। तो वहाँ से आने के बाद आप सिंपली किसी भी सिंपल वीपीएन की मदद से आप इसको यूज़ कर सकते हैं और आप इसको अपनी बिजनेस के अंदर यूटिलाइज कर सकते हैं। तो आप अगर इसके बारे में और भी इंफॉर्मेशन लेना चाहेंगे सो कमेंट अस डाउन इन द ऑप्शंस। एंड उसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपको डैट प्रोवाइड किया जाए लिजिट प्रोडक्ट डायरेक्टली फ्रेड से, तो डैट लोड बोर्ड से, तो आपको उसके लिए आप हमें कमेंट्स में भी रब्ता कर सकते हैं। हमारी टीम आपको लिंक्स प्रोवाइड कर देगी इंशाल्लाह। एंड होपफुली वी विल सी यू सून।